तो हेलो दोस्तों, आज हम आ गए थे प्रशांत के लिए पटाखों की शॉपिंग करने हल्द्वानी के एमबी ग्राउंड, जहाँ लगी थी ढेर सारी पटाखों की शॉप। पटाखे लेना काफ़ी पसंद होता है, बट इन्हें जलाने में उतना ही डर लगता है। आ गए थे प्रशांत के लिए एक शॉप में पटाखे लेने। यहाँ पर थे काफ़ी सारे पटाखे और मुझे दिखा एक विचित्र सा पटाखा। मैंने भैया से पूछा क्या है, उन्होंने बोला है अनार। और उसके बाद तन्नू ने पकड़ी बंदूक, खुद को समझ लगी गब्बर। पर उसकी गलतफहमी दूर करते हुए भैया ने बोला, मैम ये गब्बर की बंदूक नहीं, सिंपल बंदूक है। इसको आई ये पसंद, इसने दिलाई प्रशांत को और वो हो गया काफ़ी खुश। पुलिस यहाँ पे आई हुई थी जो कर रही थी इंस्पेक्शन। तन्नू को हुआ दुख क्योंकि काफ़ी पैसे चले गए इसके। क्या कर सकते हैं, फिर आ गए घर को।